आए जी, आपको मिलवाता हूँ मिठा जी से। मिठा जी, सबसे पहले अपना पूरा नाम बताएं आप। ओ जी, ओ यार, मियाँ मिठू है जी इनका पूरा नाम। खारिश तो करके दिखा यार। मिठा जी, इनको जुबान निकाल के दिखाएं कि भी आपको बुखार तो नहीं है, चेक करें जरा। छा गया बेटा, छा गया। अच्छा, थोड़ा सा रो के दिखाएं ना मिठा जी, आप रोते कैसे हैं? ओए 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 ओए, क्यों रो रहे हो जी? मिठा जी ऑन टॉप है। अच्छा मिठा जी, इधर तो है ना। तो आपने इतनी बातों का जवाब दिया है, तो अब मैं दरवाज़ा खोलता हूँ। और मजाक कर रहा था मिठा जी, आप तो सीरियस ही हो गए, सीरियस ही हो गए। ऊपर आए, नहीं खोलता, मजाक कर रहा था, मजाक कर रहा था। ऊपर आए मिठा जी, एक हाथ पे लटक के तो दिखाएं। ओए होए होए, ये चेक कर लीजिए आप, एक हाथ पे जो है लटक के दिखाया। मिठा जी, इधर आए ना, एक फोटो लेने लगा हूँ। इधर देखें, इधर कैमरे में देखें ना, एक प्यारी सी फोटो लूँ। इधर इधर कैमरे में देखे ना।